अचानक इस कोकाटेल बर्ड को क्या हो गया है? ये ऐसा हरकत क्यों कर रहा है? आज सुबह के टाइम इस पेयर कोकाटेल बर्ड को सॉफ्ट फूड देने के समय अचानक मैं देखा कि ये कोकाटेल बर्ड ऐसा हरकत कर रहा है, लेकिन ये ऐसा हरकत क्यों कर रहा है? ये ऐसा हरकत कर रहा है एक कारण की वजह से। दरअसल मेरे यहाँ पे आज सुबह से बहुत बारिश हो रहा है और इसी बारिश की आवाज सुन के इस शैतान बच्चे के दिमाग में नहाने का भूत सवार हो गया है, जिसकी वजह से ये ऐसा हरकत कर रहा है। लेकिन इसको अभी मैं नहाने नहीं दूंगा, क्योंकि इस बारिश के मौसम में अगर ये नहाएगा तो इसको सर्दी जुकाम लग सकता है।